kids, welcome to my channel. क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गाय, घ से घंटी। अंग की बात निराली, ऊपर नीचे सब कुछ खाली। छ से चांद, छ से छलनी, ज से जलेबी, झ से झाड़ू। इया की बात निराली, ऊपर नीचे सब कुछ खाली। ट से टोपी, ठ से ठेला, ड से डाकिया, ढ से ढक्कन। अड़ा की बात निराली, ऊपर नीचे सब कुछ खाली। त से ताला, थ से थैला, द से दरवाजा, ध से धन, न से नाव, प से पलंग, फ से फल, ब से बांसुरी, भ से भेड़, म से मटर, य से यज्ञ, र से रानी, ल से लड़की, व से वन, श से शेर, श से कोश, स से सांप, ह से हाथी, छ से छतरी, त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी। थैंक यू।